हेलो एवरीवन। मैं मोहित आपके सामने एक कफ का एक अचूक इलाज प्रस्तुत करने जा रहा हूँ मात्र 5 रुपए में। देखिए क्या होता है। आजकल सर्दी जुकाम तो आम बात हो गई है। बारिश का मौसम है, सब लोगों के लिए ये कफ सर्दी जुकाम होना बड़ी बात नहीं है। सर्दी होगा, फिर कफ आपके अंदर जाएगा, फिर कफ होगा तो खांसी आएगी। तो इसका एक सबसे अच्छा इलाज है, वो है मेरे पास। ये है एक चूर्ण। मैं जो चूर्ण बनाने जा रहा हूँ, इस चूर्ण को देखिएगा और इस चूर्ण के हिसाब से आप एक बार यूज कीजिए। देखिएगा आपका जो हजारों रुपए का जो दवाइयों पे खर्च करते हैं, कफ के सिरप में खर्च करते हैं, वो सब सैकड़ों रुपए जो बर्बाद होता है आपका, मैं उसको 5 रुपए में खत्म कर दूंगा। मतलब 5 रुपए में का ये नुस्खा यूज कीजिए, सब खत्म। तो इसके लिए आपको यूज करना पड़ेगा हरड़। ये एक हर्ब्स है, मतलब एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी। और जड़ी बूटी है, इसे ये जड़ी बूटी जैसा वो दिखता है, बट ये हरड़ आपको कहीं पर भी मिल जाएगा। और ज़्यादातर ये जैसे पूजा पूजा पाठ वगैरह की सामग्री बेचने वाली दुकानों में मिलता है, जहाँ पर जड़ी बूटियाँ भी रखते हैं ज़्यादातर लोग। तो वहाँ से जाइए और आप उनसे कहिए कि उन्हें हरड़, आपको हरड़ चाहिए। आप 5 से 10 रुपए का भी हरड़ खरीद लेंगे तो आपको काफ़ी सारा मिल जाएगा। ठीक है। अब उसके बाद, क्योंकि वो पूजा में भी यूज होता है इसलिए लोग रखते हैं। अब उस हरड़ को लेके आइए, घर में लेके आइए और हरड़ को मात्र हरड़ को क्या कीजिए, एक कढ़ाई पे भूनिए। ब्राउन, उसके स्किन को ब्राउन होने तक भूनिए। और ब्राउन होने से क्या हो जाएगा कि उसका मॉइस्चर भी निकल जाएगा। सारा मॉइस्चर निकल जाएगा। फिर उस ब्राउन हुए हरड़ को निकालिए, मात्र 4-5 कीजिए, ज़्यादा नहीं। और उसके बाद उसको लाइए और कूटनी से उसे कूटिए। कूटने के बाद उसमें जो बीज निकलेगा, उस बीज को आप फेंक दीजिए। और केवल उसके छिलके को आप क्या कीजिए, मिक्सर में डाल के पीसिए और साथ में थोड़ा सा सिंघा नमक डाल दीजिए। तो ये मिक्सर में पीस भी जाएगा और अच्छे से मिक्स भी हो जाएगा। अब ये नुस्खा हो गया आपके लिए तैयार। इसे कहेंगे हम लोग हरड़ का चूर्ण, जिसे आप खुद घर में बना सकते हैं। आपको चूर्ण खरीदने की जरूरत नहीं, मात्र 5 से 10 रुपए में ये काम हो जाएगा। अब इस हरड़ के चूर्ण को थोड़ा सा अपने, जिसे भी कफ है, उसको आप मुंह दीजिए, 1 चम्मच दीजिए और उसे पानी के साथ पीने के लिए कहिए। देखिएगा जैसे ही वो पानी के साथ हरड़ को 1 चम्मच हरड़ खा लेगा, चम्मच 1 चम्मच मतलब चाय चाय के पत्ती वाला चम्मच, छोटा वाला। ओके। तो उसका पूरा कफ पूरी तरह साफ हो जाएगा। और दोस्तों, अगर आपको जैसे मुंह से दुर्गंध और जैसी समस्या है, तो उसके लिए आप क्या कीजिए, इसी चूर्ण को आप मुंह पे रखिए और पानी से कुल्ला कर लीजिए। और पानी से कुल्ला करके थूक दीजिए। देखिए आपका मुंह पूरी तरह साफ हो जाएगा। जो हमारे गालों के बीच से जो लार निकलता रहता है, वो काफी जमा हो जाने से ये बदबू आता है। तो ये सारी प्रॉब्लम एक बार में क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। तो मैं आगे भी आपके लिए कुछ ना कुछ वीडियो बनाते रहूँगा। धन्यवाद।